शॉपिंग ध्यान से करना। देखो मेरी नई साइकिल, ये बिल्कुल नया मॉडल है। इसमें कार्बन फ्रेम है पूरे सस्पेंशन के साथ और इसमें 27 गियर्स हैं। मुझे भी नई साइकिल चाहिए। मेरे पास जो साइकिल है वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं। अब जो भी हो मुझे नई वाली साइकिल चाहिए। चाहे जो हो जाए मुझे नई वाली चाहिए। मैं इस गोल्फ स्टिक को पिछले 10 साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ। मैं भी इन्हें पिछले 10 सालों से इस्तेमाल कर रही हूँ। तुम्हारे कपड़े बिल्कुल ठीक हैं, ये इतने पुराने भी नहीं हैं। तो फिर ये गोल्फ स्टिक भी पुरानी नहीं है, आप भी इसे यूज कर सकते हैं। ये पुरानी गोल्फ स्टिक मेरे किसी काम की नहीं है। मुझे नई साइकिल नहीं मिल पाएगी। कपड़े खरीदने हैं। मुझे नई लेनी ही पड़ेगी। दुनिया में कितनी चीजें हैं जो मुझे पसंद है, पर वो मुझे मिलती नहीं। मैं नहीं खरीद सकता। हाँ? अरे ये किताब? मुझे नहीं पता और मुझे इसमें से कुछ भी नहीं चाहिए। ये क्या है? बिजली से चलने वाला मुझे ये पंखा? नहीं चाहिए। ये तो किसी कंपनी की किताब लग रही है। मैंने कहा ना, मुझे नहीं चाहिए। ये डोरेमोन को क्या हुआ? इसकी मदद से कुछ भी खरीद सकते हैं। सही कहा। हाँ, इस किताब लग जाता है। ये बहुत अच्छा है, मुझे यही चाहिए। हाँ, अरे वाह, ये किताब तो बहुत अच्छी है। आप इसे ले सकते हैं, ये मेरी तरफ से आपके लिए गिफ्ट है डैड। आखिरकार इस किताब की मदद से मुझे नई साइकिल मिल गई। अगर मैं इस पे चलूं तो भी नहीं गिरेगा। ये क्या कर रहे हो नोबिता? ज्यादा धूल निकल आया। तुम सब कैसे हो? मेरी नई साइकिल कैसी है? क्यों है ना शानदार? मैंने इस तरह की साइकिल पहले कभी नहीं देखी। इस किताब से कुछ भी खरीद सकता हूँ। बोलो, तुम लोगों को कुछ चाहिए क्या? अरे आराम से, एक बार करेंगे, मुझे अपनी बारी आएगी। इतनी गर्मी में इस आइसक्रीम को खाने में कितना मजा आएगा। बहुत टेस्टी है। मैंने नोबिता के लिए दूसरी आइसक्रीम नहीं खरीदी है, इसलिए मुझे इसे खत्म डोरेमोन, जरा रुको। अरे नोबिता तुम यहाँ पर। अरे वाह, मैंने गोल कर दिया, देखा तुमने? मैंने कर दिखाया। देखो, मैंने सबको खुश कर दिया। जरा मुझे देखो दोस्तों, मेरी टोपी कितनी शानदार है। भविष्य की चीजें वाकई लाजवाब हैं। मुझ पर चिल्लाओ मत, मैंने तो सबको खुश करने के लिए ऐसा किया। तुम जानते भी हो ये एक मेल ऑर्डर कैटलॉग है। तुम्हें सब चीजों के पैसे देने होंगे। कोई पैसे लेने के लिए आता ही होगा। क्या सच में? पता नहीं बिल कितना आएगा। तुमने इतनी सारी चीजें खरीद ली है, बिल 5 लाख तक का होगा। इतनी तो मेरी पूरे महीने की पॉकेट मनी भी नहीं है। पैसे चुकाने में वक्त लगेगा। ये नहीं हो सकता, मैं इसे वापस कर दूंगा। वापस नहीं कर सकते। हाँ, अगर हम ये बिल नहीं भर पाए तो क्या होगा? अगर ऐसा हुआ तो तुम्हें चोर समझा जाएगा। क्या तुम कुछ नहीं कर रोने से सकते? कोई फायदा नहीं है। हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। नोबिता हमारा ही बेटा है। अब तो तुम्हें मॉम डैड से मदद मांगनी पड़ेगी। तुम कुछ क्यों नहीं कर सकते? देखिए, मैं इस बारे में कुछ भी नहीं जानती हूँ। लोग आ गए हैं।
हमने कोई भी साइकिल नहीं खरीदी है। वो चला गया क्या? शर्मिंदा हैं, हम आपसे माफी चाहते हैं। जो साइकिल आपने हमसे खरीदी है दरअसल वो खराब है, उसमें एक तकनीकी खराबी आ गई है। क्या कहा? जब वो साइकिल अपनी तेज स्पीड में होती है तो वो टूट जाती है। अगर किसी को इसकी खराबी के बारे में पता चल गया तो हमारी कंपनी बदनाम हो जाएगी। हमारी गलती के बदले नोबिता ने जो कुछ भी खरीदा है हम उसे मुफ्त में देना चाहते हैं, लेकिन हमारी साइकिल के बारे में किसी को